નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલમાં કે જે સત્ર એકની અંદર આવે છે જેનું નામ છે સોચના સ્વધેન પોતાના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો

वीडियो पर क्लिक कर सो तो विडियो जो मैं पीडीएफ पर क्लिक कर सो तो तक तो तो पीडीएफ जो मैं तो आशा रखो छो हमारी एप्लिकेशन आप सबने गम से जरूर डाउनलॉड करजो तो चलो मित्रों अबे शुरू करिए पाठ सातमो प्रश्न एक चित्रों को ध्यान से देखिए फिर निर्देशित प्रश्नों के संदर्भ में उत्तर लिखिए पहला दोनों चित्र में क्या अंतर है लिखिए पहला चित्र तो पहले चित्र में साफ सफाई करते हुए बच्चे दिखाई दे रहे हैं। यह बच्चे स्वच्छता का महत्व समझा रहे हैं। बच्चों के हाथ में साफ सफाई के साधन भी दिखाई दे रहे हैं। दूसरा चित्र दूसरे चित्र में हमें उद्योगों से होने वाले हवा पानी और जमीन के प्रदूषण और उसकी प्रकृति पर होने वाली गंभीर असरों के बारे में बताया है दूसरा दोनों चित्रों में से आपको कौन सा चित्र पसंद है कारण सहित लिखिए तो दोनों चित्रों में से मुझे पहला चित्र ज्यादा पसंद है क्योंकि पहले चित्र से हमें अपने गली मोहल्ले और देश को स्वच्छ रखने की प्रेरणा मिलती है तीसरा प्रश्न पानी के प्रदूषण को रोकने के लिए आप क्या क्या करेंगे तो पानी के प्रदूषण को रोकने के लिए जल स्रोत में पशुओं को नहीं नहलाऊंगा प्रशासन द्वारा प्रदूषण रोकने के लिए जो नियम बनाए गए हैं उसका भी पालन करूंगा और कराऊंगा बारिश का पानी भूगर्भ टंकी में इकट्ठा करूंगा पानी का व्यय नहीं करूंगा दूसरे लोगों को भी पानी का प्रदूषण नहीं करने के लिए बोलूंगा और समझाऊंगा प्रश्न चार हवा के प्रदूषण को रोकने के लिए आप क्या क्या, क्या करेंगे तो वायु प्रदूषण रोकने में वृक्षों का सबसे बड़ा योगदान है पौधो वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित कर हमें प्राणवायु ऑक्सीजन प्रदान करते हैं अतः सड़कों नहर पटरी तथा रेल लाइन के किनारे तथा उपलब्ध रिक्त भूभाग पर व्यापक रूप से वृक्ष लगाऊंगा ताकि हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ वायुमंडल की भी शुद्धि हो सके पीपल एवं बरगद आदि का रोपण इस दृष्टि से उपयोगी है औद्योगिक इलाकों में, में और मेरे दोस्त समझाने का प्रयास करेंगे कि वह वायुमंडल में फैलने वाली घातक गैसों की मात्रा निर्धारित मानकों से मानकों के अनुसार रखे जिसके लिए प्रत्येक उद्योग में वायु शुद्धिकरण यंत्र अवश्य लगाए जाए प्रश्न 2 चित्र के आधार पर काव्य की रचना कीजिए घड़ी लगी दीवार पर टिक टिक करती चलती है एक जगह टिक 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 करती है दीवार घड़ी आगे बढ़ती कभी न रुकती है दीवार घड़ी समय समय पर समय बताती है दीवार घड़ी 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 की कड़ी जोड़ती है दीवार घड़ी चौबीस घंटे में दिन रात बनाती है दीवार घड़ी दूसरा है किसान तो चीरकर धरती का सीना पैदा करता अन्नधान वो फटे कपड़ों में लिपटा नाम पड़ा किसान किसान इस देश की अर्थव्यवस्था का सबसे मजबूत किला पर राजनीति की तोपो ने दिया एक किले को हिला हिल जाता किसान जब निकले योजना इसके नाम किसानी छोड़ करना पड़े योजना का लाभ उठाने का काम प्रश्न तीन परिच्छेद पढ़कर प्रश्न के उत्तर दीजिए पहला विलोम शब्द की सही जोड़ पहचानिए तो सही जोड़ है बंद तो खुला दूसरा पंछी क्यों पंछी को क्या पसंद नहीं है तो पिंजरे में रहना तीसरा पंछी का घर के लिए कौन सा शब्द है तो नीड चौथा पशु को क्या प्यारा लगता है तो पेड़ पांचवा प्रस्तुत परिच्छेद का उसी उचित शीर्षक कौन सा है तो आजादी यह उचित शीर्षक है प्रश्न चार उदाहरण से के अनुसार उपसर्ग लगाकर पुनः शब्द लिखिए जिसमें दुर्जन से होगा दुर्जन बेहोश अधपका गैर समझ अनिच्छा विदेश समवांचित असुविधा प्रश्न चार ब उदाहरण के आधार पर प्रत्यय लगाकर शब्द लिखिए जिसमें पहले में विदेशी दूसरे में चंचलता तीसरे में प्राकृतिक चौथे में मानवता पांचवे में पुत्री छठा हंसता सातवा सांसारिक आठवा लापरवाही प्रश्न को रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए तो अपमान समानता रथवान अत्यंत प्रतिवर्ष धार्मिक निष्काम संपूर्ण चढ़ाई लड़ वी विवत्ता ज्ञान दुकान वत्ता दार प्रश्न पांच पढ़िए और समझिए तो उपर्युक्त दिए गए वाक्य से पता चलता है कि रेखांकित शब्द बहुत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ लिंग वचन काल बदलने पर भी उस शब्द में कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो जिस पदों का रूप लिंग वचन काल या कारक के कारण नहीं बदलता अर्थात जो सदैव एक बना रहता है उसे अव्यय जिस जिसमें व्यय ना हो यानी अविकारी पद कहा जाता है निम्नलिखित वाक्यों में से ऐसे पद ढूंढिए जो अव्यय है तो पहले वाक्य में और दूसरे वाक्य में या तीसरे वाक्य में वाह चौथे वाक्य में तथा और पांचवे वाक्य में धीरे धीरे अव्यय है छठा दिए गए मुद्दों के आधार पर विज्ञान वरदान या अभिशाप विषय पर कोई एक पक्ष में अपने विचार कारण सहित लिखिए तो विद्यार्थी मित्रों अं तो ते जो विज्ञान वरदान के अभिशाप चर्चा है तो आप अँ

जो प्रश्न तो सात आपके मतानुसार समाज के लिए अधिक उपयोगी कौन है क्यों डॉक्टर या शिक्षक तो समाज के लिए डॉक्टर और शिक्षक दोनों का अहम महत्व है लेकिन मेरी दृष्टिकोण से एक आदर्श समाज का निर्माण तभी हो सकता है जब एक आदर्श शिक्षक विद्यार्थियों का घड़तर करे इसलिए कहा गया है कि एक आदर्श शिक्षक चाहे तो समाज का निर्माण कर सकता है और चाहे तो प्रलय भी कर सकता है एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों में संस्कार समय पालन जिज्ञासा वृत्ति जिज्ञास जैसे गुणों का संचार करते हैं और यही गुण पर चलकर विद्यार्थी एक आदर्श समाज की नींव रखता है कभी कभी शिक्षक कठोर होकर अपने विद्यार्थियों को दंड भी देते हैं जिससे बच्चे गलत रास्ते पर जाते जाने से रुक जाता है एक अच्छा इंसान बन पाता है इस तरह आदर्श समाज का निर्माण अभी संभव है जब भी विद्यार्थी संस्कारी और शिक्षित हो ગુણ એક આદર્શ શિક્ષક હી દેતા મુજબ લગતા કે શિક્ષક સમાજ કે લીધે અધિક આવશ્યક હૈ હે કિસાન યા સૈનિક વિદ્યાર્થી મિત્રો કિસાન કે સૈનિક કોણ વધારે મહત્વનું છે તેના વિશેની છે તે પણ તમે જોઈ શકો છો જે તમે અહીંથી જોઈ અને લખી શકશો વિદ્યાર્થી મિત્રો અહી આપણું પાઠ સાત સોચઅ અપની અપની ના સ્વધ્ય પોથી પ્રશ્નો અને તેના જવાબો પૂરા થાય છે આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયન પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ સ્ટડીએટથી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જે એકદમ ફ્રી છે જેમાં આપને પાઠના સ્વાધ્યાય પીડીએફ અને સ્વાધ્યાયન પોથીની પીડીએફ પણ જોવા મળશે આશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપને ગમશે જો ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું નવા વિડિયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો